मैं स्पाइडरमैन बनने की कोशिश कर रहा था एक्चुअली। बड़ी हंसी आ रही है तुम्हें, इतनी बेदर्द हो। सॉरी मुझे हंसना नहीं चाहिए ना। हाँ। मुझे तो फोटो खींचनी चाहिए, एक सेल्फी। एक काम कर, ये जो फोटोज खींच रही है ना, इसी पे हार चढ़ा देना बाद में। अच्छा सॉरी प्लीज कुछ करो, मुझे वैसे भी चक्कर आ रहा है। एक सेकंड। अरे कहाँ गई तुम, वापस आओ। ओए, क्या कर रहे हो? अगर रस्सी काट दी ना तो मैं भी नीचे गिरूंगा। लटके पे तुम हो, अब तक तुम्हारी लटके, मेरी नहीं। अरे ये हुई ना बात। मुझ पे नहीं तो कम से कम अपनी पसंद पे तो भरोसा रखो। अब तुम हिलना डुलना नहीं बिल्कुल भी। हाँ मेरा